રેડી હવે બોલતો નહીં હો, હું કહું ને હા ભાઈ જવા દે છપરી ફર્સ્ટ ઓઇલ એન્ડ ધેન પેટ્રોલ. કેમ બંધ? जो आपने गाड़ी की आवाज़ सुनी है वो मैंने 2 दिन पहले ही जो अपना साइलेशन के अंदर का मफलर काट दिया नया लेके, क्योंकि मेरी यमाहा में आवाज़ बहुत कम आ रही थी तो मुझे संतुष्टि नहीं थी उससे, तो कटवा के लाया हूँ 2 दिन पहले ही। और आज जाके कहीं टाइम मिला वीडियो बनाने का, वरना टाइम ही नहीं था मेरे पास। और आज भी टाइम है नहीं, बल्कि थोड़ा सा टाइम है। तो मतलब कल रात को मैं गाड़ी लेके गया था तब गाड़ी में पेट्रोल काफ़ी ख़त्म हो गया था, तो अभी पेट्रोल भी भरवा लूँगा और वीडियो भी बन जाएगी छोटी सी। और आप लोगों को ज़रूर कमेंट करके बताना है कि इसकी जो ये नया मफलर डाला है उसकी आवाज़ कैसी आ रही है, क्योंकि पहले जो मैंने पहले वीडियो से ये शायद ज़्यादा आ रही है और ब्लास्टिंग इफेक्ट भी बढ़ गया थोड़ा। और मैंने जब से मफलर कटवाया तब से 2-3 बार ही गाड़ी चलाई है, वो भी शाम को। तो मैंने एक शाम को भी वीडियो बनाने की कोशिश की थी पर अच्छा बना नहीं, तो इसलिए अब दिन में बना रहा हूँ। अभी पेट्रोल भरवाएंगे इसमें और फिर वीडियो क्लोज कर देंगे। और इसकी आवाज़ कैसी लगी हो आपको ज़रूर बताना है भाई। जितने भी लोग वीडियो देख रहे हैं कमेंट करना ज़रूर कि आवाज़ कैसी है। और मुझे इसके मिरर कहीं पे नहीं मिल रहे हैं, कहीं पे किसी पे मतलब किसी के आप लोगों के किसी कांटेक्ट में या किसी को मिलता हो तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए या इंस्टाग्राम पे डीएम कर दे, क्योंकि मैंने जितने पहचान वाले थे सबको पूछा, किसी के पास मिरर नहीं मिल रहा है मुझे। और मेरी पहली वाली वीडियो भी चेक कर लेना, उसमें और इस आवाज़ में क्या डिफरेंट है वो भी बता देना। बाकी तो एंजॉय करो राइड और आवाज़। और मेरी लाइट चालू है, बंद कर देता हूँ। मेरी मतलब गाड़ी की भाई साहब। ये कौन सा हीरो है इंस्टा में? पावर देख रहे हो? पाट पाट जैसी आवाज़ कर रही है, तालियां बजा रही है, एकदम ताली जैसी आवाज़ आ रही है। तड़ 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 तड़।
देखो अभी दिखाता हूँ आगे, 1 मिनट। और आजकल पेट्रोल बहुत महंगा हो गया भाई, 89 रुपये पर लीटर। 100 में सिर्फ एक ऑयल और पेट्रोल ही आएगा। अपनी जेब के पास कुछ खर्चा करने के लिए है नहीं तो भाई 100 का ही डलवाएंगे, क्योंकि यूट्यूब हमें कुछ देता नहीं है और आप लोग सपोर्ट करते नहीं हो तो क्या मिलेगा। वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना भाई साहब। पेट्रोल पंप तक तो पहुंच ही जाएगी, इतना पेट्रोल तो बचा के रखा था। हाँ भाई आवा दे छपरी, क्या मिलता है ऐसा करके। आराम से चलाओ, हाईवे पे दिन लगा लो, 70 80 90 100 जितने भी आपकी औकात हो। 70 80 90 100 जितने भी आपकी औकात हो लगा लो आप। थर्ड गियर में जो चलाने का मजा है वो मतलब अमेजिंग। हाँ भैया पेट्रोल पंप इधर से रॉन्ग ले लेंगे। पेट्रोल पूर्वा के वीडियो ख़त्म कर देते हैं इधर भी, कि भाई मुझे तो सिर्फ आवाज़ सुनानी थी, आवाज़ का एक्सपीरियंस आप लोगों को बताना था। यहाँ से पेट्रोल पलन काटने और तो ₹10 નો જાય હોય કાંઈ વાંધો નહીં, નાખો। ऐसे मेरा ये साइड वाला बक्सा पूरा भरा ही रहता है हमेशा, फिर भी मैं डलवाता हूँ। चलो भाई पेट्रोल डलवा लिया है, अब आपकी बारी है कि भाई अगला वीडियो में कौन सा बनाऊँ, वो कमेंट करके ज़रूर बता देना, क्योंकि मुझे ज़्यादातर टॉपिक दिमाग में नहीं आते हैं। तो इस बार मैं आपसे पूछ लेता हूँ कि आप कौन सी वीडियो चाहते हैं मेरे पास से। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। तो करते हैं आज का वीडियो क्लोज, साइनिंग ऑफ, बाय बाय।